सफिक्सिम कैन बी यूज्ड फॉर कोल्ड। ऐसा क्वेश्चन मुझसे पूछा गया कि क्या सफिक्सिम का इस्तेमाल हम ठंड को सही करने के लिए, सर्दी जुकाम को सही करने के लिए कर सकते हैं। नहीं भाई, मत करना, बेफालतू का काम हो जाएगा वो, क्योंकि सफिक्सिम जो है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को सही करता है, वायरल इन्फेक्शन को नहीं सही करता है। तो कोल्ड एंड फ्लू बेसिकली आपको वायरस की वजह से होते हैं, जो कि तकरीबन 200 तरह के होते हैं, इनके बारे में अभी मैं बता नहीं पाऊंगा 1 मिनट के अंदर। तो मतलब सफिक्सिम का इस्तेमाल कोल्ड और फ्लू को सही करने के लिए मत करना, ये एंटीबायोटिक उसमें काम नहीं करेगा। यदि ऐसी ही जानकारी रोज पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, और यदि कुछ समझ में नहीं आता है सफिक्सिम के बारे में या किसी भी दवा के बारे में तो कमेंट सेक्शन में मुझसे जरूर पूछ लीजिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, बाय बाय।